हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सोमन पाल और आप लोग देख रहे हैं पेट्स एम्पायर नाम का मेरा यूट्यूब चैनल। ठीक है, तो मैंने ये दो लाबर्स लिया है। ठीक है, ये रोज़ी है, मॉब रोज़ी जिसको बोलते हैं। ठीक है, पट्टे हैं ये, करीब 3 महीने के पट्टे होंगे। तो मैंने इसे रखा है 3x1 का केज में। ठीक है, आप लोग ये केज देख सकते हैं। 3 फुट लंबाई है इसकी और 1 फुट ऊंचाई है और 1 फुट गहराई है इसकी। ठीक है, तो और भी लापर्स खरीद के लेके आऊँगा और आप लोगों को दिखाऊंगा। ठीक है, इसका प्राइस जो है वो बहुत कम है। ठीक है, ये करीब 600 रुपये का पेयर मैंने लेके आया हूँ। ठीक है, 300 रुपये का मुझे एक का पड़ा। तो और भी खरीद के लेके आऊँगा और इसको कैसे क्या खाना दिया जाता है, इसके सीड मिक्स और गर्मी में इसका केयर कैसे किया जाता है। ठीक है, सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा।